5 इंटरेस्टिंग फैक्ट्स अबाउट इलेक्ट्रिसिटी। फैक्ट नंबर 1, बिजली की रफ्तार रोशनी की रफ्तार से ज्यादा है जो कि 1,86,000 माइल्स पर सेकेंड है। फैक्ट नंबर 2, एक आसमानी बिजली के झटके से इतनी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जा सकती है जो कि 2 लाख एवरेज साइज के घरों के लिए काफी ज्यादा है। फैक्ट नंबर 3, पिछले 20 सालों से हर साल 20 से 25% सोलर इलेक्ट्रिक एनर्जी की डिमांड में इजाफा हो रहा है। फैक्ट नंबर 4, एक समुद्री तूफान से 50 से 200 ट्रिलियन वाट्स की हीट एनर्जी निकलती है। एंड फैक्ट नंबर 5, दुनिया में मौजूद तमाम एनर्जी का 0.013% सिर्फ गूगल इस्तेमाल करता है। तो इस तरह की इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल 1 मिनट विद फारहान को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। थैंक यू।